ये मौलवी अपने मालिक के तरबूज चुपके से सामने आ रही गाड़ी में बैठे बंदे को पकड़ाने लगता है और वो तरबूज गाड़ी में लेकर भाग जाते हैं। फिर मालिक दुकानदार के पास पहुंचता है और कहता है, ये लो साहब जी, आपके तरबूज आ गए। फिर दुकानदार पास जाता है और तरबूजों को गिनता है तो वह कहता है, माल तो कम है। फिर मालिक उस मौलवी को मारता है और कहता है, बता रोजाना माल कम कैसे हो जाता है। मौलवी कहता है, मालिक मुझे नहीं पता माल कैसे कम हो जाता है। अगले दिन मालिक कहता है, आज मैं माल गिन के लाया हूँ, आज तो मैं पता करके रहूंगा माल कैसे कम हो जाता है। फिर मालिक 2 नंबर का बहाना बनाकर पीछे जाता है और छिप जाता है। दोस्तों, अगर आप इंडिया से हो तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी कॉमेंट कर देना। फिर मालिक उसे रंगे हाथों पकड़ लेता है और उसके कपड़े उतार कर सड़क पर दौड़ाता है।